तो गाइस मिले बैरी से, ये है बैरी। और उसको रहा नहीं गया दोस्तों, मैं स्वीट कॉर्न लेके बाहर ही खड़ा था और वो बाहर से ही चिल्लाने लगा कि मुझे अभी दो अभी दो। तो फिर मैंने उसको खिलाया इस तरह, तो देखो वो बाहर से ही खाने लगा। तो ऐसा दोस्तों काफ़ी बार हुआ है। अगर बर्ड टेम करना है तो बर्ड को हमेशा उसकी पसंदीदा चीज़ खिलाएं दोस्तों, ठीक है, अपने हाथों से खिलाएं। 2-3 बार ऐसा अपने हाथों से खिलाएंगे तो वो अपने आप ही फिर आपके पास आने लगेगा, ठीक है। तो ऐसा दोस्तों मैंने इसके साथ कितनी बार किया है। आपको वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय।